الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، ابھی آپ حضرات اور خواتین کے سامنے میں نے سورہ شعراء کی کچھ آیتیں، تین آیتیں پڑھ کر سنائیں۔ یہ تینوں آیتیں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کا حصہ ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا یہ فرمائی، کہا وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ، اے اللہ تعالیٰ جس دن سارے لوگ دوبارہ زندہ کیے جائیں گے، اٹھائے جائیں گے، اس دن مجھے شرمندہ نہ ہونے دے، مجھے شرمندہ نہ کر۔ يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ، وہ دن جس دن نہ مال کام آئے گا نہ اولاد کام آئے گی، الا من اتى الله بقلب سليم، سوائے اس کے اس آدمی کے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس قلب سلیم لے کر آئے، صحیح سالم دل لے کر آئے۔ آپ حضرات یہ بات بخوبی جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں انبیاء علیہم السلام کی سیرتوں کا تذکرہ فرمایا، مختلف انبیاء کا نام اور ان کی زندگی کے مختصر یا مفصل حالات اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان فرمائے۔ کیوں بیان فرمائے؟ اس کے پیچھے ایک سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ یہی ہے کہ ان انبیاء کی سیرتوں کی روشنی میں ہم اور آپ اپنی عملی زندگی کے اسباق سیکھ سکیں، ہم یہ سیکھیں کہ ہمیں اپنی زندگی میں کیا رہنمائی لینی ہے اور کیسے ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی قربت اور نزدیکی بڑھانے کی کوشش کرنی ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کی جو دعا میں نے آپ کے سامنے پڑھی، یہ دعا اللہ تعالیٰ سے دعا بھی ہے اور وہیں ہمارے اور آپ کی تربیت بھی ہے۔ انبیاء کی دعائیں بھی ہیں کہ ہم اپنی حاجتیں اللہ تعالیٰ سے مانگیں، کیسے مانگیں، انبیاء کی دعائیں مجھ کو اور آپ کو یہ سکھاتی ہیں، اور وہیں یہ دعائیں میری اور آپ کی تربیت بھی کرتی کہ ہمیں ان دعاؤں میں جو باتیں انبیاء علیہم السلام نمایاں کر کے بتاتے ہیں، ان باتوں کو اپنی زندگی میں کتنی اہمیت دینی چاہیے، کتنی توجہ سے انہیں اپنانا چاہیے، یہ دعائیں مجھ کو اور آپ کو سکھلاتی ہیں۔ یہ جو دعا کے کلمات حضرت ابراہیم علیہ السلام سے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیے ہیں، اس میں بنیادی پیغام سب سے پہلے یہ دیا گیا ہے کہ یاد رکھو روز قیامت کامیابی کا جو دار و مدار ہے اللہ تعالیٰ نے کچھ باتوں پہ رکھا ہے۔ دنیا میں کامیابی کے اور کامیاب انسان کے اپنی علامتیں ہیں، اپنی پہچان ہیں۔ خاص طور پر جو آدمی مال والا ہو تو مال تمام عیوب کو چھپا لیتا ہے، تمام کمزوریوں کو طاقت میں بدلنے کے اسباب خرید لیتا ہے۔ مال آدمی کے پاس ہو تو آدمی مال کے سہارے بہت کچھ کر لیتا ہے،
दुनिया ख़रीद लेता है, दुनिया की सलाहियतें ख़रीद लेता है और दुनिया के असबाब ख़रीद लेता है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला के पास जब जाएगा तो ये माल भी वहाँ काम नहीं आएगा। और दूसरी बात कही वला बनून, ना माल काम आएगा ना औलाद, इसलिए कि दुनिया में ख़ास तौर पे अरब जहाँ कबाइली निज़ाम था, तो कबाइली निज़ाम के अंदर जिस कबीले में आदमी की औलाद ज़्यादा होती तो वह उतना ही ताकतवर समझा जाता था। ये नया दौर है जिसमें हम और आप जीते हैं कि एक या दो बच्चे के बाद वालिदैन मुख्तलिफ हवाले से ये कहते हैं हमें औलाद नहीं चाहिए। नए ज़माने की अपनी ईजाद है, वरना तारीख़ इंसानियत में ज़्यादा औलाद वाला होना, ज़्यादा बेटों वाला होना, ये इस आदमी के ताकतवर होने की, आदमी के इस दुनिया के अंदर बाइख्तियार होने की बहुत बड़ी अलामत थी। अल्लाह ने फरमाया कि रोज़े क़ियामत ना तुम्हारा माल काम आएगा ना तुम्हारी औलाद काम आएगी, वहाँ अगर कोई चीज़ काम आ सकती है तो ये बात कि तुम जब अल्लाह के पास जाओ तो कल्बे सलीम लेकर जाओ। जब अल्लाह ताला के पास पहुँचो तो तुम्हारा दिल कल्बे सलीम होना चाहिए। ये बात पहली तो ये समझ में आई कि अल्लाह ताला की नज़र में हमारे और आपका दिल कैसा होना चाहिए, अल्लाह ताला के पास कैसा दिल अल्लाह ताला हमसे चाहता है। हम जब अल्लाह के पास पहुँचे तो हमारा दिल अल्लाह ताला के सामने हम कैसा लेकर जाएं, इस आयत में पहली बात तो ये बताई गई कि कल्ब को कल्बे सलीम होना चाहिए, अल्लाह ताला के पास पहुँचें तो कल्बे सलीम के साथ पहुँचना चाहिए। ये पहली बात हम और आपको इस आयत से समझ में आई। सवाल ये है कि अगर क़ियामत के दिन कामयाबी का दारो मदार अल्लाह ताला ने जिन बातों पे रखा है उनमें से एक बात ये भी है कि आदमी का दिल कल्बे सलीम हो, तो ये कल्बे सलीम होता क्या है, किस कल्ब को कल्बे सलीम कहते हैं, या हम और आप अपने दिल को कल्बे सलीम बनाना चाहते हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा, किन बातों की तरफ तवज्जो देने से मेरा और आपका दिल कल्बे सलीम बन पाएगा। अल्लाह ताला के पास जाने से पहले कल्बे सलीम वाला बनने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये असल में हमारे और आपके सीखने और समझने की चीज़ है, और अपनी ज़िंदगी में अपने कल्ब को कल्बे सलीम बनाने का ये असल मामला है जो हम और आपको अपनी निगाहों के सामने रखना चाहिए। मैं आज की अपनी इस मुलाकात में आप हजरात और ख़वातीन के सामने इसी हवाले से गुफ्तगू करूँगा, ये बात आपके सामने बयान करने की कोशिश करूँगा कि शरीयत इस्लामिया में जिसे कल्बे सलीम कहा गया, इस आयत कुरानी में जिसे कल्बे सलीम कहा गया, वो कौन सा दिल है। और ये भी साथ में हम समझते जाएंगे कि अगर मेरा और आपका कल्ब कल्बे सलीम नहीं है तो हम कैसे इसे कल्बे सलीम बना सकते हैं, कैसे हम अपने दिल की इसलाह करें कि यहाँ तक कि वो दिल अल्लाह ताला के पास वैसा दिल बन जाए जैसा दिल अल्लाह तबारक व तआला के पास मतलूब है, जैसा दिल अल्लाह ताला हमारा और आपका देखना चाहता है। हाज़रीने गिरामी, हमारे समाज में दिल के सलीम, कल्बे सलीम का मतलब दिल का पाक होना, बेऐब होना, दिल का साफ होना, ये उसका मतलब होता है। और हमारे समाज में दिल की पाकी का एक ख़ास माना मुराद लिया जाता है। वो माना क्या है, आपका मेरा झगड़ा हो गया, आप मुझसे नाराज़, मैं आपसे नाराज़, बीच में किसी ने सुलह सफाई करवा दी तो हम ये कहते हैं कि ठीक है, मैंने अपने दिल को साफ़ कर लिया, मेरे दिल में आपके लिए कोई नाराज़गी नहीं, मेरा दिल आपके लिए पाक है। या किसी के वो हमारे बारे में गलतफहमी हो जाए कि हम उसकी दुश्मनी अपने दिल में पाल रहे हैं, कोई मौका कोई मुनासिबत आती है तो आदमी कसम खा के कहता है, मैं अल्लाह को की कसम खा कर कहता हूँ, अल्लाह को गवाह बना कर कहता हूँ कि मेरे दिल में तुम्हारे लिए कोई गलत जज्बा नहीं, मेरा दिल बड़ा पाक है। लोग एक दूसरे की तारीफ़ करते हुए कहते हैं कि भाई ये आदमी दिल का बड़ा पाक आदमी है। हमारे समाज में दिल की पाकी का जो माना, हमारे समाज में दिल की पाकी का जो मफहूम है, वो इसी से मिलती जुलती बातों का नाम है कि हम ये कहते हैं कि भाई मेरे दिल में किसी इंसान के लिए कोई गलत जज्बा, कोई बुरा ख्याल, किसी के लिए कोई दुश्मनी, कोई नफरत, कोई नाराज़गी, कोई कीना, ऐसी कोई गलत बात मेरे दिल में नहीं है। और हम समझते हैं यही मेरे और आपके दिल की पाकी है, यही मेरे और आपके दिल की सलामती है। लेकिन क्या कुरान और सुन्नत में जिसे कल्बे सलीम कहा गया,
या दिल की सलामती कहा गया वो यही सलामती है, या फिर ये कि कुरान और सुन्नत में दिल की सलामती का मतलब कुछ और है, ये असल में हम और आपको समझना है। और आज ऐसे कुछ पहलू आपके सामने रखना चाहता हूँ कि जिन पे तवज्जो देकर ही हम और आप अपने दिल को, अपने कल्ब को कल्बे सलीम बना सकते हैं, एक पाक और साफ दिल वाले हम और आप हो सकते हैं। हाजिन गिरामी, दिल की सलामती के लिए सबसे पहले जिन बातों की तरफ तवज्जो देनी चाहिए वो क्या है, आप इस आयत की तफसीर पढ़ के देखें। इमाम बगवी रहमतुल्लाह अलैह ने इस आयत की तफसीर में लिखा है कि कल्बे सलीम वो दिल है जो दो चीज़ों से पाक हो, एक शिर्क से पाक हो और दूसरा शक से पाक हो। शिर्क और शक से पाक होना चाहिए दिल को। सबसे पहली पाकी, दिल की सबसे पहली तहारत, दिल की सबसे पहली सफाई, दिल का तज़किया जो सबसे पहले नंबर पे होना चाहिए वो किस बात का होना चाहिए? शिर्क से पाक होना चाहिए। आदमी के दिल में शिर्क का शायबा भी ना हो, अल्लाह ताला की मोहब्बत ऐसी मोहब्बत हो और अल्लाह की मारिफत ऐसी मारिफत हो कि शिर्क आदमी के दिल में जगह ना बना सके। मैं तफसील में नहीं जा सकता इसलिए कि मुझे बुनियादी पैगाम आपको जो देना है वो पैगाम इतना है कि मैं तफसील में जाऊंगा तो बात बहुत फैल जाएगी, लेकिन एक बात आपको मैं बताना चाहता हूँ। देखिए, एक बात मैं आपको बताता हूँ, हम और आप तौहीद के मुकाबले में शिर्क को जान लेते हैं, तौहीद के मुकाबले में शिर्क को जान लेते हैं, भाई ये तौहीद है और इनमें से कोई भी बात गैरुल्लाह को देना ये शिर्क है, ये इतनी बात हम मुजमलन जान लेते हैं, हम और आप मुजमलन इतनी बात जान लेते हैं। लेकिन यहाँ दो ऐसे पहलू हैं जिस पे हमें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो तौहीद और शिर्क का फ़र्क जानते हैं, उनकी बात करूँ, जो नहीं जानते उनको तो ये भी सीखना पड़ेगा तौहीद क्या है, शिर्क क्या है। लेकिन दो बातें मैं उनके लिए कह रहा हूँ, हमारे और आपके लिए जो पहले से तौहीद और शिर्क को जानते हैं, दो बड़ी बातें इनकी तरफ तवज्जो दें। सबसे पहली बात ये है कि अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद का एक बड़ा बाब है अल्लाह तआला के बारे में तफसीली मारिफत, अल्लाह ताला की तफसीली मारिफत, यानी अल्लाह तबारक व तआला ने किस किस हवाले से अपना तआरुफ़ करवाया है, उस हवाले से हम और आपको अल्लाह तबारक व तआला की जानकारी हासिल रहनी चाहिए। अल्लाह के अस्माए हुस्ना यानी अल्लाह ताला के पाकीज़ा नाम, अल्लाह ताला की सिफात उलिया यानी अल्लाह तबारक व तआला की आला सिफात, इनकी मारिफत, इनकी जानकारी हमें होनी चाहिए। जिस कदर ज़्यादा हम अल्लाह तबारक व तआला की मारिफत हासिल करेंगे उसी कदर ज़्यादा तौहीद हमारी मजबूत होगी। देखिए, एक बात मैं बताता हूँ, हम ये बात जानते हैं अल्लाह की रुबूबियत में शिर्क नहीं करना चाहिए, अस्मा व सिफात में शिर्क नहीं होना चाहिए, अल्लाह ताला की उलूहियत में शिर्क नहीं होना चाहिए, यह तौहीद है। लेकिन इस तौहीद में हमारी बुनियादी मारिफत है, मारिफत का बुनियादी दर्जा, हमें उससे आगे बढ़कर अल्लाह ताला के बारे में तफसीली जानकारी हासिल करनी चाहिए। क्यों? देखिए, अल्लामा इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बात लिखी, आदमी किसी से मोहब्बत कब करता है, किसी से भी एक इंसान कब किसी से मोहब्बत करता है, का तीन बुनियादें होती हैं जो आदमी को किसी से भी मोहब्बत करने पर मजबूर कर देती हैं। वो क्या बातें? का पहली बुनियाद इमाली जमाली, के उसका जमाल उसकी खूबसूरती देख ले, उसकी खूबसूरती देख ले, यानी सूरत की खूबसूरती या सीरत की बात हो, वो खूबी देख ले, कोई खूबी यानी खूबसूरती जमाल। और का वह इमाली कमली कमाली, जमाल नहीं है तो कमाल कम अज़ कम है, कोई खूबी कोई कमाल है उसके अंदर। या तीसरी चीज़ का वह इमाली नवाली, बंदा उसके अपनी जो है सामने वाले के एहसानात को पहचान ले। तीन में से कोई बात हो गई, आपने किसी को देखा उसके हुस्न ने, खूबसूरती ने, या उसके अखलाक व आदात की खूबी ने आपको मुतासिर कर लिया, आप फिर उससे मोहब्बत करने पे मजबूर हो जाते हैं, दिल खींचा चला जाता है उसकी तरफ। या फिर उस आदमी के अंदर कोई कमाल आपने देख लिया, कमाल कैसे देख पाएंगे? किसी भी मैदान में आदमी कोई गैर मामूली कारनामा अंजाम देता है, आप उसको बाकमाल मानते हैं, बाकमाल खिलाड़ी है, बाकमाल बिजनेसमैन है, बाकमाल सियासतदान है, बाकमाल आलिम दीन है, बाकमाल फलां है। आदमी के कमालात आदमी को मोहब्बत करने पे मजबूर कर देते हैं। और आज के ज़माने में फ़ैन फॉलोइंग जिसे कहते हैं वो यही चीज़ है असल में।
और तीसरे नंबर पे बात आती है वो इम्मा लिनवाली, जो आदमी आप पर एहसान करे आप उसकी मोहब्बत में खुद ब खुद गिरफ्तार होते हैं, लोगों का एहसान आपका दिल जीत लेता है। इमाम नवी रहमतुल्लाह अलैह की ये तीन बातें आप सामने रखें, जमाल कमाल नवाल, यानी जमाल खूबसूरती, कमाल कमाल को कहते हैं, और नवाल उसकी देन उसकी अता। आदमी अल्लाह तबारक व तआला की मारिफत जितनी हासिल करेगा, अल्लाह का जमाल भी, अल्लाह का कमाल भी, अल्लाह का नवाल भी, बंदे के दिल में अल्लाह ताला की मोहब्बत को गहरे से गहरा उतारता चला जाएगा, गहराई तक उतारता चला जाएगा। और जब बंदे की मारिफत बुनियादी मारिफत से आगे बढ़कर अल्लाह ताला की तफसीली मारिफत तक जाएगी ना, अल्लाह ताला को इतने अच्छे से पहचानेगा कि फिर फितरी तौर पर शिर्क से उसे नफरत हो जाएगी, शिर्क से उसे नफरत हो जाएगी। अगर अल्लाह ताला की मोहब्बत उसके दिल में पूरी तरह से घर कर जाए तो फिर आदमी के दिल से शिर्क रुखसत हो जाएगा, शिर्क की नफरत उसके दिल के अंदर बैठ जाएगी। मैंने कहा अपने आप को शिर्क से महफूज रखना या अपने दिल की सलामती में पहले नंबर पर आदमी को चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला के साथ शिर्क के मामले से अपने दिल को पाक रखे। याद रखिए मैंने कहा दो बातें आपके सामने मैं रख रहा हूँ। पहली बात मैंने रखी अल्लाह ताला की मारिफत तफसीली हासिल करने पे मेहनत करें। अल्लाह ने जो जो निशानियाँ रखी हैं, अल्लाह ने जो अस्माए हुस्ना और सिफात उलिया बताई हैं, इनका इल्म हासिल कीजिए जिससे अल्लाह की मोहब्बत हमारे दिल में आए। और जब मोहब्बत आएगी तभी बंदगी आएगी, और जब मोहब्बत के साथ बंदगी होगी तभी शिर्क से अल्लाह के फ़ज़्ल व करम के बाद हम और आप बच पाएंगे। पहली बात मैंने कही कि अल्लाह ताला की तफसीली मारिफत। और दूसरी बात आपके सामने ये रखना चाहूँगा, ये बात याद रखें, शिर्क का मामला ऐसा है कि आदमी शिर्क की तरफ से कभी मुतमईन नहीं हो सकता कि मैं शिर्क नहीं करूँगा। कुरान और सुन्नत में अगर आप पढ़ेंगे ना तो आपको पता चलेगा नबी अलैहिस्सलाम ने एक बड़ी अहम बात बयान फरमाई अलअदबुल मुफरद में। अलअदबुल मुफरद में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने एक रिवायत नकल की, शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने उसे हसन करार दिया। फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक़ को मुखातब करते हुए कहा कि या अबा बकर, ऐ अबू बकर, लश्शिर्कु अख़फ़ा मिन दबीबिन नमल, ऐ अबू बकर, शिर्क वो चूंटी की चाल से भी ज़्यादा खुफिया और आहिस्ता इंसान के अंदर दाखिल होता है। चूंटी की जो चाल है बे आवाज़ है आहिस्ता, उससे भी ज़्यादा खुफिया उसका दाखिला होता है शिर्क का इंसान के अंदर। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अल्लाह के नबी से कहा कि अल्लाह के नबी, क्या शिर्क ये नहीं है कि आदमी अल्लाह के साथ गैरुल्लाह को पुकारे, अल्लाह के साथ गैरुल्लाह की इबादत करे? हज़रत अबू बकर के कहने का मतलब यह है कि अल्लाह के नबी, शिर्क तो एक वाज़े चीज़ है, ज़ाहिर चीज़ है, समझ में आती है कि एक आदमी अल्लाह ताला के साथ गैरुल्लाह को पुकार रहा है, इसमें छुपे होने का क्या मतलब है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में हज़रत अबू बकर से दोबारा वही कहा, लश्शिर्कु अख़फ़ा मिन दबीबिन नमल, ऐ अबू बकर, शिर्क का मामला ये है कि ये शिर्क इंसानों के अंदर चींटी की चाल से ज़्यादा खुफिया तरीके से दाखिल होता है। दूसरी अहम बात यही मैं आपको बताना चाहता हूं कि हम और आप अपने दिल को शिर्क से पाक रखना चाहते हैं तो पहले नंबर पर अल्लाह ताला की तफसीली मारिफत पर हमें मेहनत करनी पड़ेगी, और दूसरे नंबर पर शिर्क की तरफ से हर पल चौकन्ना रहना पड़ेगा। आप देखो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो दुआएं मांगी ना, उनमें से एक दुआ यह भी थी कि वह कहते थे वजनुबनी व बनी या नअबुदुल असनाम, अल्लाह ताला मुझे और मेरी औलाद को बचा लेना कि कहीं हम बुतपरस्ती में ना चले जाएं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तौहीद के इमाम, जिन्होंने कभी शिर्क नहीं किया बल्कि रोज़े अव्वल से कौम को शिर्क समझाते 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 तौहीद का पैगाम देते देते इस दुनिया से रुखसत हो गए। वो जाने से पहले जो दुआ करते हैं वो दुआ ये है कि अल्लाह ताला मुझे भी शिर्क से बचा लेना, मेरी औलाद को भी शिर्क से बचा लेना। सुभान अल्लाह, ताबईन में से एक ताबी है इब्राहिम तैमी रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने जब आयत करीमा पढ़ी कुरान की तो उन्होंने कहा वमन यअमनुल बला बादक या इब्राहिम, ऐ इब्राहिम, अगर आपको शिर्क का डर लगा हुआ है तो फिर दुनिया में शिर्क की तरफ से मुतमईन कौन हो सकता है? ये जो मामला है इसकी तरफ से चौकन्ना रहना पड़ेगा। देखें मैं आपको बताऊँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अख़वफ मा अख़ाफ़ु अलैकुम अश्शिर्कुल असगर, मुझे सबसे ज़्यादा जिस चीज़ का डर लगता है वो शिर्क असगर का है। और अहले इल्म ने लिखा शिर्क असगर शिर्क अकबर का दरवाज़ा है, शिर्क अकबर शिर्क असगर का दरवाज़ा। और अल्लाह के नबी ने कहा शिर्क असगर का मुझे सबसे ज़्यादा तुम पर डर लगता है। आपको मैं बताऊँ, आज हमारे समाज में मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो अल्लाह के फजल व करम से तौहीद और शिर्क जानते हैं। ऐसे लोगों के तजर्बात की रोशनी में आपके सामने ये बात रखता हूँ कैसे हमारे समाज में शिर्क खुफिया तौर पे दाखिल होता है। एक मिसाल आप देखें, आपको मालूम है हमारे दौर में रुकिये का रिवाज बहुत ज़्यादा आम है, रुकिया शरईया दम करने का रिवाज बहुत आम है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यकीनन कहा है, मन इस्तता अन यनफअ अखाहु फलयफअल, जो आदमी अपने भाई का भला कर सकता है, फ़ायदा पहुँचा सकता है, फ़ायदा पहुँचाए। बात रुकिया शरईया के गलत होने की नहीं, इस्लामी शरीयत ने यह तरीका बताया आदमी को अपने घर वालों पर, आदमी को अपने घर के बच्चों पर, औरतों पर दम करना चाहिए, इसमें कोई हरज की बात नहीं। लेकिन मैं जो बात बता रहा हूं उस बात को आप समझें। एक वाकया मेरी अपनी निगाहों के सामने हुआ, हमारे अपने एक जानकार साहब थे, उन्होंने अपने घर बुलाया, कहा कि मौलाना आइए जरा मुझे जो है आपको एक चीज दिखानी है। मैंने कहा ठीक है आ रहा हूं, दोस्ती के माप में गया मैं। वहाँ मैं जब पहुँचा तो सामने से एक साहब है, वो राकी थे, मारूफ थे पहले से रुकिया करने वाले, कई साल पुराना वाकया। घर में दाखिल हुए तो घर में दाएं बाएं देखने लगे, ये कोना देखा, वो कोना देखा, उधर देखा, इधर देखा, और देखने के बाद कहने लगे आपके घर में बड़ा ज़बरदस्त किस्म का जादू है, और ये जादू भी आपके नहीं आपके दादा के दौर से इस घर में रहने वालों पर जादू का असर है। मैंने उनसे पूछा, मैं सामने मेरे सामने बोले, मैंने उनसे पूछा कि आप गैबदान हैं, आप आलिमुल गैब हैं, ऐसे कैसे आप बता देंगे सिर्फ दाएं बाएं देखकर कि यहाँ जादू है घर वालों पर, और इतना ही नहीं ये भी कि ये दादा के ज़माने से चला आया। कहने लगे मौना ये हमारे तजर्बे की बात है, जिस तरह डॉक्टर बता देता है वैसे हम अपने तजर्बे से बता सकते हैं। मैंने कहा डॉक्टर नब्ज देखता है, डॉक्टर अलामतें देखता है, आपने क्या देखा देखकर बताई। बात आई गई हो गई, लेकिन मेरे भाइयों जो बात आपको मैं बताना चाहता हूँ वो ये, देखो यहाँ से तौहीद पे डाका पड़ता है। जो मैं बताना चाह रहा हूँ ना, जो इसके लिए मैंने वाकया सुना वो ये, कोई गैब दानी का ऐसे दावा करे ये तो अल्लाह तबारक व तआला की सिफत है ना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी बीमार को देखकर ऐसा नहीं कहा तुम पर ये बीमारी है, इतने दिन से बीमारी तुम्हारे दादा परदादा के ज़माने से चली आ रही, ऐसा कोई दावा अल्लाह के नबी ने नहीं सीखा। ये इल्म गैब का दावा है, और ऐसे गैब के दावेदारों की तायीद करना ये शिर्क का एक बाब है, याद रखना। मैं जो बात आपको कहना चाह रहा हूँ, अल्लाह के पास जब हम जाएँगे हमें कल्ब सलीम लेकर जाना है, और कल्बे सलीम वो है जो सबसे पहले नंबर पे शिर्क से पाक हो। आप और हम ये समझते हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमें तौहीद मालूम है, शिर्क मालूम है, ये मुजमल बातें काफ़ी नहीं। मैंने जो बातें कही इन दो बातों को याद रखना अल्लाह के बंदो, अल्लाह के बारे में अल्लाह के असमाए हुस्ना, अल्लाह की सिफात उलिया, अल्लाह ताला की कायनात में निशानियाँ, अल्लाह ताला के अनफुस इंसान के अंदर जो निशानियाँ, इनकी फिक्र, इनकी समझ, इनको पढ़ने सीखने का मामला जारी रखो। इस हद तक अल्लाह ताला की मारिफत हासिल करो कि दिल बेसाख्त अल्लाह की मोहब्बत में आ जाए, और जब अल्लाह की मोहब्बत दिल में आएगी ना तो शिर्क की नफरत खुद ब खुद दिल के अंदर आ जाएगी, और अल्लाह के फजल व करम से ये शिर्क से बचने और हमारे और आपके दिल को कल्बे सलीम बनाने की पहली बुनियाद बन जाएगी। और दूसरी बात मैंने कही, शिर्क की तरफ से चौकन्ना रहो, कोई भी मसला ऐसा आता है ज़रा दाएं बाएं देख लिया करो कि इसमें से कौन सा मसला मेरी तौहीद से जुड़ा है, कौन सा मसला शिर्क से जुड़ा है, कहाँ मेरे अपने अकीदे पे ज़र्ब पड़ती है। इस तरफ से हमेशा चौकन्ना रहो कि अल्लाह के नबी ने और अंबिया ने यही सिखाया कि शिर्क एक ऐसा गुनाह है जिसकी तरफ से आदमी बच तो सकता है लेकिन मुतमईन नहीं हो सकता। आदमी बच सकता है, अल्लाह के फजल व करम से बचा लिया जाएगा, लेकिन आदमी को मुतमईन नहीं रहना चाहिए कि मेरी ज़िंदगी में शिर्क नहीं होगा। नहीं, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अगर मुतमईन नहीं हो सकते तो आप और मैं क्या मुतमईन होंगे। इसलिए ये दो बड़ी अहम बातें याद रखना। मैंने कहा सबसे पहला मसला दिल की सलामती का, शिर्क से दिल को पाक होना चाहिए, साफ होना चाहिए, और इसके लिए तौहीद शिर्क समझने के साथ साथ ये दो अहम बातें इनकी तरफ तवज्जो देनी चाहिए जो मैंने आपके सामने रखी हैं। और दूसरी बात इमाम बगवी ने जिक्र की आयत की तफसीर में कि यहाँ कल्बे सलीम से मुराद दूसरी जो बीमारी है जिससे दिल को पाक होना चाहिए वो शिर्क के बाद शक की बीमारी, यानी आदमी को शकूक और शुबहात से पाक होना चाहिए।
आपके दिल में शकूक व शुबहात नहीं होने चाहिए। ये कौन से शकूक व शुबहात? किसी आदमी के कैरेक्टर के बारे में शुबा, किसी आदमी के बारे में कि ये मेरा दुश्मन है, किसी आदमी के बारे में, वो मतलब नहीं है, ये वो शकूक व शुबहात नहीं है। ये मुआमलात के बाब में शक व शुबे की बात नहीं की जा रही। आपको शक हो कि ये चोर नजर आता है, आपको शक हो कि ये बद अखलाक नजर आता है, आपको शक हो कि इसका कोई अफेयर चल रहा है, ये शकूक व शुबहात नहीं। इस्लाम ने वहां भी बचने का हुक्म दिया, लेकिन यहां जिस शक का तज़किरा है ये बड़ा अहम है, याद रखना। ये है ईमान और ईमान ने मुतअल्लिकात ईमान की जितनी बातें हैं उनमें से किसी बात में ज़रा बराबर शक नहीं आना चाहिए। देखिए मैं उसको बहुत आसान करके आपके सामने रख देता हूँ। हम और आप जानते हैं कि ईमान की कुछ अरकान, छः अरकान हैं, छः बातें, और छः बातों में तफसीलात में बहुत सारी बातें, इस्लामी शरीयत ने बहुत सारी बातें हम और आपको बताई हैं। हमारे पास एक मामला है जिसे हम ईमान कहते हैं, और ईमान यकीन का नाम, ईमान कामिल यकीन का नाम है। और हमारा यकीन किस बुनियाद पर है? ये कायनात, कायनात की हर छोटी बड़ी मखलूक सब का बनाने वाला अल्लाह ताला है। अब अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में कोई बात बता दी, नबी अलैहिस्सलाम ने हदीस रसूल में कोई बात बता दी, तो वो बात सही ही हो सकती है, उसमें गलती का कोई इम्कान नहीं हो सकता। अल्लाह ने फरमाया ला यातीहिल बातिलु मिन बैन यदैहि वला मिन खल्फिह तंजीलुम मिन हकीमिन हमीद, कि इस कुरान में बातिल ना दाएं से आ सकता है ना बाएं से आ सकता है, ये तो हिकमतों वाले काबिल तारीफ रब्बे ज़ुलजलाल की तरफ ने नाजिल शुदा किताब है। हमारा ईमान और यकीन इस नुक्ते पे रुका है कि हम ये मानते हैं कि कायनात की जितनी रिसर्च हो जाए, ये मखलूक की मखलूक पे रिसर्च, ये मखलूक का दरियाफ्त किया हुआ रिजल्ट, मखलूक मखलूक के बारे में तहकीक करके बहुत कुछ दावे करती और फिर कल जाके अपने दावे से फिर के एक नया दावा कर सकता है। हमारे अपने यकीन की बुनियाद इस पर है कि हम ये मानते हैं कि दुनिया के सारी रिसर्च मखलूक मखलूक पे मेहनत करके जो बताती है उससे कहीं ज़्यादा यकीनी बात वो है जो इस मखलूक का खालिक हम और आपको बताता है। ये बुनियादी मसला हमारे पास, इसीलिए हमारे पास एक मसला बहुत साफ है, कुरान की बात, हदीस रसूल की बात, दीन की बात जो सही सनद से साबित शुदा हो, वो बात हमारे नज़दीक इस कदर से ज़्यादा यकीनी होती है कि बड़े से बड़ा आदमी रिसर्च करके ले आए, बड़े से बड़ा आदमी एतराज़ करे, बड़े से बड़ा शुबहा पैदा करे, बहुत सारी बातें करे, लेकिन वो सारी बातें जैसे समंदर की लहरें पैरों तक आती हैं, पैरों को भिगो सकती हैं, दिल तक नहीं चढ़ सकती। हमारा मसला भी ऐसा ही है, बड़े से बड़ा शुबा भी आए तो हमारा यकीन उस दर्जे पे होना चाहिए कि हमारे ईमान और यकीन के मामलात में किसी मामले में किसी किस्म का ज़रा बराबर शक और शुबा ना पैदा होने पाए। ये बुनियादी बात, लेकिन ये बात याद रखना अल्लाह के बंदो, वो जो यकीन का दर्जा, ईमान का वो आला जो दर्जा है ना, अक्सर व बेशतर बहुत सारे लोग कम इल्मी की वजह से, जहालत की वजह से, कम फहमी की वजह से, कज फहमी की वजह से अक्सर यकीन के उस दर्जे तक नहीं पहुंच पाते। उसका नतीजा ये होता है किसी ने भी एतराज़ कर दिया, किसी ने भी सवाल कर लिया, किसी ने भी कोई शुबा उठा लिया, किसी ने भी कोई सवाल ऐसे पूछ लिया जिसका जवाब नहीं बन पा रहा है। हमारे बहुत सारे नौजवान ऐसे हैं जिनका ईमान मुतज़लज़ल होने लगता है, डगमगाने लगता है। याद रखना रोज़े क़ियामत अल्लाह के पास कल्बे सलीम लेकर जाना है, तो फिर कल्बे सलीम कैसा होना चाहिए? उसे शक और शुबे से भी पाक होना चाहिए। दीन की किसी बात में शक और शुबा नहीं होना चाहिए। यकीन की ऐसी दौलत कि सारी दुनिया मिलकर आपको हिलाना चाहे, मुतज़लज़ल करना चाहे, वो अपना पूरा जोर लगाकर थक जाएगी, आप साबित कदमी के साथ डटे रहेंगे। ऐसा ईमान और यकीन आपका मेरा होना चाहिए। दिल की सलामती का दूसरा दर्जा शकूक और शुबहात से सलामती का है। और आज मैं आपको बताऊं हमारे नौजवानों का मसला ये है, देखो ऐसा ईमान और यकीन पैदा करने के लिए सबसे पहले सही इल्म आदमी के पास होना चाहिए और सही इल्म के साथ इस इल्म पर अमल होना चाहिए। जब बंदा इल्म और अमल का पैकर बनता है अल्लाह के फजल व करम से आदमी का ईमान भी मजबूत से मजबूत तर होता जाता है। हमारे समाज में दो बातें हैं, देखो याद रखो, एक तो इल्म की कमज़ोरी है, या इल्म सरे से नहीं जाहिल है आदमी, या तो कमज़ोर है इल्म में या सरे से जाहिल है, और दूसरी तरफ अमली कोताही का तो क्या कहना, हम सब अपने बारे में जानते हैं। इतनी सारी कमज़ोरियों के साथ आदमी क्या करता है, शकूक और शुबहात के पीछे पड़ता है, ये शकूक और शुबहात के पीछे जाता है।
याद रखना, आपको मुझको इस्लाम ये सिखाता है, शक व शुबा चल कर आप तक आए तो आपको शक व शुबे से भागना चाहिए। यहाँ कोई जवाब मर्दी का मामला नहीं, यहाँ कोई अपना कमाल दिखाने का मैदान नहीं, नहीं मैं मुकाबला कर सकता हूँ, नहीं। आप सलफ़े सालिहीन को अगर देखेंगे वो शक और शुबे के मैदान से हमेशा दूर रहा करते। कुरान में अल्लाह ताला ने ईमान वालों की यही सिफत बयान की है कि वो मुतशाबिहात में पढ़ने के बजाय मुहकम पर भरोसा रख के आगे बढ़ जाया करते, अपने आप को शुबहात में मुतशाबिहात में मुबतला नहीं करते। ये अहले ईमान की पहचान अल्लाह ताला ने बयान की है कि वो शकूक और शुबहात की बातों से बहुत दूर रहा करते हैं। हमारे ज़माने का जो नौजवान है ना, ये जो सोशल मीडिया का मामला है, मैं आपको बताता हूँ, आप बताओ ये सच्चाई है कि नहीं है। सोशल मीडिया के इस दौर में हमारे अपने नौजवान किसी मुस्तनद आलिम का वीडियो या ऑडियो उतनी देर नहीं सुनते जितनी देर शुबहात फैलाने वालों के वीडियो नौजवान सुना करते हैं। यह है कि नहीं, आप देखो जाकर। हमने ऐसा भी देखा है शुबहात फैलाने वाले का वीडियो 2 घंटे का वीडियो देखता है, 10 मिनट उसी मौजू से मुतालिक किसी आलिम के पास आके बैठ के सवाल नहीं करता। यानी शुबहात जो आदमी फैला रहा है उसका वीडियो 2-2 घंटे का देखता है, उसने क्या गलत कहा क्या सही कहा उसमें तमीज़ करने के लिए उसके पास इल्म नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी शुबहात फैलाने वाले के शुबहात कबूल कर लेता है, लेकिन किसी आलिम दीन के सामने बैठकर अपने शुबहात के इजाले की फिक्र नहीं करता। मनज क्या है, तरीका क्या है हमारा? हमारा तरीका हमें बताया गया, हम तो वो हैं कि हम शुबहात सुनते ही नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितनों का जो तज़किरा किया ना, उनमें से कुछ फितनों का तज़किरा अल्लाह के नबी ने इन अल्फाज में फरमाया कि कुछ फितने ऐसे भी होंगे कि एक आदमी अगर उसे झांक कर देखेगा तो ये फितने उसे उचक लेंगे। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के अल्फाज, मन इस्तशरफा इस्तशरफतु, जो आदमी झांक के देखना चाहते हैं ये उसको उचक लेते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि फितनों के नज़दीक मत जाओ, शुबहात के नज़दीक मत जाओ। लेकिन हमारा और आपका नौजवान है ही ऐसा, वो क्या करता है, वो सीधे शुबहात देखता है और आदमी कहता नहीं मैं देखना चाहता हूँ। शुरू शुरू में देखिए, हर आदमी ये समझता है कि मेरे पास इतनी समझ है, मैं इतना अक्लमंद हूँ कि मुझ पर शुबहात का असर नहीं होता। और यही सबसे पहला जो पहली गुमराही है कि आदमी ये समझ जाए कि मुझ पर शुबहात का असर नहीं होता। आपको मालूम है सलफ़ सालिहीन इल्म वाले थे, तकवा वाले थे। सलफ़ सालिहीन का मसला ये था कि बिदअतियों की कोई बात सुनने से परहेज़ करते, क्यों? इसलिए कि उसकी बात से कहाँ मेरे दिल में शुबहात पैदा हो जाएंगे पता नहीं। मैं बताना क्या चाहता हूँ, नए ज़माने में हम और आप जो देख रहे हैं कि हमारे नौजवान शुबहात के पीछे पड़े रहते हैं, जबकि इस्लाम हमें बताता है शुबहात से दूर रहो, और शुबहात से दूर रहेंगे तभी दिल की सलामती मुझको और आपको नसीब होगी। मैंने 2 बातें कही, शिर्क से पाक होना चाहिए, शुकूक और शुबहात से आदमी के दिल को पाक होना चाहिए। और ये दोनों पाकियाँ कैसे हासिल होगी, पहली तो मैंने बता दी। और शुकूक और शुबहात से पाकी हासिल करने का तरीका ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा इल्म हासिल करें। अल्लाह के फ़ज़्लो करम के बाद इल्म शुकूक और शुबहात से बचने बचाने का बहुत बड़ा ज़रिया है। और दूसरी अहम बात यह कि जो लोग शुकूक और शुबहात फैलाते हैं उनकी मजलिस में शरीक होने, उनका ऑडियो या वीडियो सुनने से आप परहेज़ करें। ये कोई ऐसा मैदान नहीं। देखो एक बात मैं आपको बताता हूँ, लोग कहते हैं हमें सब सुनना चाहिए, मैं एक बात आपको बताऊँ, अगर आप ऐसे आदमी हैं जिनको मालूम नहीं हिदायत क्या है, गुमराही क्या है पता नहीं, अभी भी आपको शक है कि आप जिस रास्ते पे हैं वो हिदायत है कि गुमराही है, तो आपसे कहा जाएगा कि हाँ तहकीक करना है करो तुम। लेकिन एक ऐसा आदमी जिसे यकीन है अला वजील बसीरा, ये किताब है ये सुन्नत है और किताब और सुन्नत की वाज़े तालीमात बिल्कुल यकीन है, सिर्फ शौक के तौर पर या फिर ये कि दुनिया में क्या हो रहा है वो क्या बोलते हैं ये सुनने के नाम पे जाके अगर कोई शुबहात सुनता है तो इस्लामी शरीयत की नज़र में ये अल्लाह ताला की दी हुई हिदायत की नाकदरी करने वाला इंसान। इसीलिए बात याद रखें, 2 बातें मैंने कही, दिल की सलामती में पहले नंबर पर शिर्क से सलामती और दूसरे नंबर पर शक और शुबे से आदमी के दिल को महफूज होना चाहिए। मैं एक बात बताऊं, इमाम बगवी रहमतुल्लाह अलैह ने इस तफसीर को नकल करने के बाद एक बड़ी अहम बात कही, कहा दिल की असल सलामती इन्हीं चीज़ों से सलामती का नाम।
वो जो हम कहते हैं कि मेरा दिल तुम्हारे लिए पाक है, मेरे दिल में तुम्हारे लिए कीना नहीं, मेरे दिल में तुम्हारे लिए दुश्मनी नहीं, ये भी दिल की पाकी है, जैसे मैं खुद जिक्र करूंगा। लेकिन इमाम बगवी रहमतुल्लाह अलैहि इस आयत की तफसीर ये करने के बाद बताते हैं, दिल की असल पाकी यही है कि आदमी का दिल शिर्क से पाक हो और शुकूक व शुबहात से पाक हो। असल पाकी यही है, इसलिए कि नजात का असल फैसला इसी बुनियाद पर होता है, जन्नत और जहन्नम का असल फैसला इस बुनियाद पर होता है। इसलिए पहली सलामती शिर्क से सलामती, और दूसरे नंबर पर शुकूक व शुबहात से आदमी के दिल को पाक होना चाहिए, और तीसरे नंबर पर आदमी का दिल किस चीज़ से पाक होना चाहिए, बिदअतों की मोहब्बत से पाक होना चाहिए आदमी के दिल को, आदमी के दिल को बिदअतों की मोहब्बत से पाक होना चाहिए। आप और मैं अल्लाह का फ़ज़्लो करम है, सुन्नत के पैरोकार हैं, अल्लाह के फ़ज़्लो करम से बिदअतों से नफरत रखते हैं। लेकिन एक बात आपके सामने रखना चाहूँगा कि देखिए बिदअतों का मामला भी बड़ा अजीब है। आदमी जब तक इनसे दूर रहता है इनके नफरत होती, लेकिन आदमी जितना नज़दीक होता जाता है नफरत ख़त्म होकर उनकी मोहब्बत दिल के अंदर खुद ब खुद पैदा होती है। यानी आप ये नहीं सोच सकते महले बिदत से दोस्ती भी रखूंगा, मैं उनकी बिदतों में शरीक भी रहूंगा, फिर भी मेरे दिल में बिदत के लिए नफरत बाकी रहेगी, ये मुमकिन ही नहीं है, ये नामुमकिन है। आप अगर लोगों के दरमियान रहते हुए बिदात का ख्याल नहीं रखेंगे, जहां बिदत होती है वहां से नहीं निकलेंगे, जहां बिदत होती है वहां से दूरी नहीं इख्तियार करेंगे, जो लोग बिदत में मुबतला हैं बिदत की हद तक कम से कम उनसे दूरी इख्तियार नहीं करेंगे, आप यकीन करो बिदत के लिए जो नफरत है पहले वो नफरत घटेगी, फिर वही नफरत घटने के बाद मोहब्बत का जज्बा भी आपके दिल के अंदर चला आएगा। आपको पता भी नहीं चलेगा कि कब आप बिदत से नफरत करने वाले से बिदत को कबूल करने वाले बन गए, और कब बिदत कबूल करने वाले से आगे बढ़कर बिदत से मोहब्बत करने वाले कब बन गए। हम और आप ये जो हमारे और आपके सामने देखते, मुहर्रम का महीना, अभी आप देखो इस महीने के अंदर जो बिदात होती, हर महीने में बिदतें, लेकिन मैं मुहर्रम की ही मिसाल दे रहा हूँ कि इतनी बिदतें इस महीने के अंदर होती हैं, और करने वालों का जोश देखो, जज्बा देखो, अंदाज देखो, पता ऐसे लगता है रमज़ान या बकरईद की दीद इसके सामने फीकी पड़ जाएगी, इस कदर ज़्यादा टूट के ही बिदत किया करते, इस कदर ज़्यादा बिदतों से लगाव लोगों के दिलों के अंदर पाया जाता है। याद रखना, ऐसे दिल जिनके अंदर बिदतों के लिए नफरत ना रहे, बिदतों के लिए नापसंदीदगी ना रहे, बिदतों की नफरत घटने लगे, आप समझ जाना ये दिल फिर पाक और साफ दिल नहीं रहा, ये दिल अपनी सलामती की हिफाजत ना कर सका, इस दिल की सलामती के अंदर खलल पैदा हो रहा है। आप और मुझको बड़ी आसानी से पहचान लेना चाहिए, बिदत का तज़किरा होता तो सहाबा का तरीका क्या था? आपने सुना हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला मस्जिद हराम से बाहर निकल रहे हैं, से दो आदमी आए आकर कहने लगे अब्दुल्लाह अबू अब्दुर्रहमान, हमारे पास कुछ ऐसे लोग पैदा हुए हैं, कुछ ऐसे लोग आए हैं, जाहिर हुए हैं, जो ये कहते हैं कि तकदीर पहले से लिखी नहीं होती, यानी वो लोग तकदीर का इनकार कर रहे हैं, एक बिदत जो अभी शुरू हो रही है। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा ने क्या कहा मालूम है आप? हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने कहा जब तुम वापस जाओ तो उनसे कहना अना बरी उम्मिन्हुम वहुम बुराउ मिन्नी, मेरा उनसे कोई ताल्लुक नहीं, उनका मुझसे कोई रिश्ता कोई ताल्लुक नहीं, मैं उनसे बरी हूँ वो मुझसे बरी है, बरात का ऐलान कर दिया। क्यों भाइयों? याद रखो बिदतों से दूरी आदमी की ऐसी ही होनी चाहिए। हमारे समाज में आप और मैं अपने ख़ानदान में बिदातें देखते हैं, अपने पड़ोस में बिदातें देखते हैं, अपने आसपास बिदातें देखते हैं, और उसका नतीजा ये है, अरबी में एक जुमला कहा जाता है कसरतुल मिसास युमीतुल एहसास, बार बार आदमी का जो है अगर सामना होता है रगड़ होती रहे आदमी के अंदर से एहसास का मादा ख़त्म हो जाता है। बिदतों के हवाले से हमारा और आपका ये जो रवैया है ना कि आज हम बिदतों को कबूल नहीं तो कम से कम बर्दाश्त करने वाले हो गए, बिदतों पे इनकार नहीं तो कम से कम खामोश रहने वाले हो गए, ये जो हमारा और आपका अंदाज़ है ना, ये ख़तरे की अलामत है कि हमने अपने दिल को बीमार करने मुतासिर करने की तरफ कदम बढ़ा लिया। अब अल्लाह हिफाजत कर ले तो कर ले, वरना यही सफ़र आगे बढ़कर बिदतों की महब्बत तक भी जा सकता है, और जब आदमी का दिल बिदतों से महब्बत करने वाला हो जाए तो आदमी ने अपने दिल की सलामती का सौदा कर लिया, आदमी ने अपने दिल की सलामती का सौदा कर लिया, ये बात तय है। चौथे नंबर पर जो सलामती मुझको और आपको अपने दिल के लिए हासिल करनी चाहिए, पानी चाहिए, वो चौथे नंबर की सलामती क्या है?
वो है गुनाहों की मोहब्बत से दिल को पाक होना चाहिए, गुनाहों की मोहब्बत से दिल को पाक होना चाहिए। हो सकता है आप में से बहुत सारे अहबाब कहे हमने कभी किसी बिदात को पसंद नहीं किया, बिदात से मोहब्बत नहीं की, कभी किसी बिदात को पसंद नहीं किया, लेकिन हम और आप गुनाहों के सिलसिले में यह बात शायद नहीं कह पाएंगे। देखिए मैं आपको उसकी एक बात बताऊं, कुरान में अल्लाह ताला ने बहुत साफ अल्फाज में एक बात बयान फरमाई। पहली बात तो अल्लाह के नबी ने यह बयान फरमा दी कि इंसान को अल्लाह ताला ने फितरत इस्लाम पर पैदा किया, और फितरत इस्लाम पर पैदा करने का मतलब ये हुआ कि जो चीज़ अल्लाह ताला ने उसमें फ़र्ज करार दी, मुस्तहब करार दी, वो इंसान को फितरी तौर पे पसंद होनी चाहिए, और जो चीज़ अल्लाह ताला ने हराम कर दी, मना कर दिया, रोक दिया, वो इंसान को नापसंद होनी चाहिए। फिर अल्लाह ने कुरान में आगे फरमाया وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ। एक लफ्ज में ये कहा कि अल्लाह ने ईमान को तुम्हारे नज़दीक महबूब बना दिया और अल्लाह ताला ने तुम्हारे दिल में उसे मुजैन करके बिठा दिया, खूबसूरत बना के अल्लाह ने ईमान को बिठा दिया तुम्हारे दिलों में, और इसके मुकाबले में कहा तुम्हारे नज़दीक कुफर को, फसूक बेदीनी की बात को, वल इसियान नाफरमानी की बात को अल्लाह ताला ने नापसंदीदा बना दिया है। इसका मतलब यह हुआ कि एक मोमिन का जो दिल है वो दिल बुराई से नफरत करने वाला होता है, बुराई से मोहब्बत करने वाला नहीं होना चाहिए उसको। लेकिन मैं आज आपसे पूछूं क्या वाकई मानों में हमारा और आपका दिल बुराई से नफरत करता है? आप देखेंगे बहुत सारे बड़े बड़े गुनाह ऐसे हैं जिनकी नफरत हमारे दिलों में ख़त्म हो गई, और बाज़ गुनाह ऐसे भी हैं जिनकी मोहब्बत या जिनकी पसंदीदगी ने हमारे घर दिल में घर कर लिया है। मैं एक मिसाल देकर आपसे पूछता हूँ, आप बताइए कि क्या इस मोबाइल पर हमारे और आपके सामने बहुत सारी बातें जो हराम हैं, नाजायज़ हैं, बहुत ज़्यादा बुरी नहीं तो थोड़ी बुरी सही, कितनी ऐसी बातें जो ग़लत हैं, हराम हैं, नापसंदीदा अल्लाह ताला के पास, लेकिन क्या सच्चाई नहीं कि ऐसी बहुत सारी बातें हमें अच्छी लगती हैं? ऐसी बहुत सारी बातें जो मोबाइल के ज़रिए हम इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारी चीज़ें हम देखते हैं उनका देखना हमें अच्छा लगता है, बहुत सारी चीज़ें हम सुनते हैं उसका सुनना हमें अच्छा लगता है, हालांकि वो हराम हैं, नाजायज़ हैं, उनको नापसंदीदा होना चाहिए, लेकिन वो आज हमारे नज़दीक पसंदीदा हो गई। मैं आपसे पूछूँ, अगर आपसे मैं पूछूँ क्या आप में से किसी को कुफ्र पसंद है? आप में से किसी को कुफ्र पसंद है? सारे के सारे कहेंगे नहीं, हरगिज़ हरगिज़ नहीं पसंद। लेकिन अगर मैं आपसे नाम लेकर पूछूं आप में से किसी को गाना सुनना पसंद है? कुछ हो सकता है कहेंगे नहीं पसंद है, लेकिन कुछ तो दिल झुका के मानेंगे कि हाँ मुझे अच्छा लगता है। इसका मतलब यह हुआ कि हमारे दिलों ने बुराइयों से नफरत के बजाय बुराइयों से मोहब्बत करना सीख लिया। ये बहुत बड़ा मसला है। आप इस एतबार से देखें कि आज हमारे हर आदमी अपने बारे में सोचे, दुनिया छोड़ें अपनी खबर लें सबसे पहले आप, और अपनी खबर आप लेंगे आपको पता चलेगा बहुत सारी गुनाह की बातें ऐसी हैं जिनको नापसंदीदा होना चाहिए था, लेकिन हम उनको पसंद करते हैं, हम उनको पसंद करते हैं, इस हद तक पसंद करते हैं कि उनके लिए इम्कानात और जगह और गुंजाइश पैदा कर लेते हैं, जबकि बहुत सारे अच्छे कामों के लिए हमारे पास वक्त नहीं, बहुत सारे अच्छी बातों के लिए हमारे पास गुंजाइश नहीं, जगह नहीं, लेकिन गलत बहुत सारी चीज़ों के लिए हम गुंजाइश पैदा कर लेते हैं। क्यों? इसलिए कि वो हमें पसंद है। इसका मतलब ये हुआ मेरे भाइयों कि मेरा और आपका दिल इस बीमारी का शिकार हो चुका है, ये कल्बे सलीम नहीं रह गया, इसके अंदर बुराइयों की मोहब्बत आ गई है। ये हम और आपको पहचान लेना चाहिए, हम और आपको ये जान लेना चाहिए कि बुराई की नफरत, गुनाहों की नफरत की जगह गुनाहों की मोहब्बत ने ले ली है, और इससे हम और आपके दिल को पाक होना चाहिए, इसकी हम और आपको फिक्र करनी चाहिए। मैंने अब तक आपके सामने चार किस्म की पाकियों का तज़किरा किया, दिल को, कल्ब को कल्बे सलीम होने के लिए शिर्क से पाक होना चाहिए, दूसरे नंबर पर शक और शुबे से पाक होना चाहिए, तीसरे नंबर पर बिदात की मोहब्बत से दिल को पाक होना चाहिए, और चौथे नंबर पर गुनाहों की मोहब्बत से दिल को पाक होना चाहिए। ये चार पाकियों के बाद आता है पांचवें नंबर पर वो मुकाम जिसे हम उर्फ आम में जानते हैं, मैंने जिसकी तरफ इशारा किया वो क्या है, हमारा दिल सारे इंसानों के लिए पाक होना चाहिए, सारे इंसानों के लिए हमारा दिल पाक और साफ होना चाहिए, दिल में कीना नहीं, दिल में बोग्ज़ नहीं, दिल में नफरत नहीं, दिल में अदावत और दुश्मनी नहीं,
किसी के लिए हसद और जलन नहीं, किसी के लिए बुरा चाहने का कोई जज्बा नहीं, मेरे दिल में सब के लिए खैर काही है, मैं सबका भला चाहता हूँ, मेरे दिल में किसी के लिए नुकसान पहुँचाने का कोई जज्बा नहीं है, बल्कि मेरे दिल में यह तड़प है कि मेरे ज़रिए अगर किसी का मैं भला कर सकूँ तो मैं बहुत खुशकिस्मत इंसान हूँ। मेरा और आपका दिल दुनिया वालों के लिए पाक होना चाहिए, और दिल की ये पाकी है ना, ये मुजाहदा चाहती है। हमारे और आपके नफ्स से हम और आपको जिहाद करना पड़ेगा, आसान नहीं है। जब तक हम और आप मुजाहदा नहीं करेंगे, जब तक हम और आप जिहाद नहीं करेंगे, अपने नफ्स से नहीं लड़ेंगे, और दुनिया वालों के लिए अपने दिल को पाक करना मुश्किल हो जाएगा। देखें, ये दिल की सफाई दो मरहलों में, दो दर्जे हैं इसके, आप अगर समझना चाहें। पहला दर्जा क्या है? एक आम इंसान के लिए, मुसलमान के लिए, अपने दिल को पाक और साफ रखो। कोई भी मुसलमान मिलता है, मेरा और आपका दिल उसके लिए बिल्कुल पाक हो, मुझे उससे कोई शिकायत ना हो, मैं उससे जलता नहीं हूँ, अल्लाह ने जो भी उसे दिया हो मुझे नहीं दिया, लेकिन मुझे कोई जलन नहीं है, कोई हसद नहीं, मेरे लिए मेरे अंदर उसके लिए कोई नफरत नहीं, नाराज़गी नहीं, दुश्मनी नहीं, कीना नहीं, कोई गलत बात उसके लिए मेरे दिल में नहीं है। आदमी को ऐसा पाक दिल होना चाहिए कि दिल में आदमी किसी किस्म का गलत जज्बा अपने अंदर ना रखे किसी भी इंसान के लिए। आपने वाकया सुना होगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में सहाबा बैठे हुए थे, अल्लाह के नबी ने कहा अभी एक जन्नती आएगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए, सहाबा भी बैठे हुए हैं कि क्या देखते हैं कि एक अंसारी नौजवान आता है और आने के बाद वजू करके आया, उसकी चेहरे से या उसकी दाढ़ी से पानी के कतरे टपक रहे, आता है, दो रकात नमाज पढ़ता है, आकर अल्लाह के नबी की मजलिस में अल्लाह के नबी से मुलाकात करता, वापस चला जाता है। दूसरे दिन या दूसरे मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर फरमाते हैं अभी तुम्हारे पास एक जन्नती आने वाला है। सहाबी हजरत अनस कहते हमने देखा वही अंसारी नौजवान फिर आया, वही नौजवान फिर वही निकला, आया और आकर उसने नमाज पढ़ी, अल्लाह के नबी से मुलाकात की और निकल गया। तीसरी मर्तबा भी अल्लाह के नबी ने कहा अभी तुम्हारे पास एक जन्नती आएगा, तो कहते हैं हमने ये देखा कि फिर वही अंसारी नौजवान, फिर वही अंसारी नौजवान। जब ये मंजर तीन मर्तबा अल्लाह के नबी जन्नती होने की खुशखबरी दे रहे हैं और तीनों मर्तबा वही नौजवान निकल कर आ रहा है, हजरत अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा मैं इसका मामला देखना चाहता हूँ। गए, तीन दिन तक किसी बहाने उस आदमी के साथ रहने का मौका तलाश कर लिया, तीन दिन तक उसके साथ रहकर सुबह शाम उसके मामूलात को देखते रहे, ऐसी क्या नेकी ये कर रहा है कि अल्लाह के नबी इसको जन्नती कह रहे हैं। तीन दिन देखने के बाद हजरत अब्दुल्लाह इब्न अमर इस नतीजे पर पहुंचे कि इस आदमी की जिंदगी में कोई गैर मामूली अमल नहीं दिखता। एक आम मुसलमान की जो जिंदगी है कि वाजिबात की पाबंदी करता है, हस्ब इस्तेआत सुन्नत नवाफिल की पाबंदी कर लेता है, उतनी ही जिंदगी कोई अमल खास नजर नहीं आता। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न आस ने तीन दिन के बाद उससे पूछा, डायरेक्ट उसी से पूछ लिया, कहा कि एक बात बताओ, अल्लाह के नबी ने खुशखबरी सुनाई, तीनों मरतबा तुम निकल आए, हम ये देखना चाह रहे थे, मैं ये देखना चाह रहा था ऐसा कौन सा अमल है तुम्हारे पास, मैंने तीन दिन देखा तो मुझे तो नजर नहीं आया, क्या ऐसा भी कोई अमल है जो मेरी नजरों में ना आया हो और तुम छुप कर करते हो। उस आदमी ने कहा कि नहीं, मेरी जिंदगी वही है जो आपने देखी, इसके अलावा कोई और अमल नहीं है मेरे पास। हाँ, अलबत्ता मेरे पास एक आदत है मेरी अपनी, और वो आदत ये है कि रोज़ाना शाम में जब मैं लेटता हूँ, सोता हूँ अपने बिस्तर पर, तो मेरे दिल में किसी के लिए हसद या दुश्मनी नहीं होती है, किसी के लिए मेरे दिल में हसद और दुश्मनी नहीं होती। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न आस ने कहा कि अल्लाह के बंदे यही वो खूबी है जो तुम्हारे अंदर है, तुमने इसकी इस्तेआत रखी, हमारे अंदर उसकी ताकत नहीं, इसीलिए अल्लाह के नबी ने तुम्हें इसकी खुशखबरी सुनाई। हाजिन गिरामी, मैं कहना क्या चाहता हूँ, दिल को पाक रखो, साफ रखो दुनिया वालों के लिए, सबके लिए नेक जज्बात रखो। और मुसलमान तो मुसलमान, इस्लामी शरीयत कहती है जो गैर मुस्लिम है वो आपके साथ बुराई का, दुश्मनी का मामला नहीं करता है, ऐसे गैर मुस्लिम के साथ भी हुस्ने सुलूक किया करो। सबके लिए, इंसानियत के लिए दिल को पाक रखो, ये इस्लामी शरीयत आपको सिखाती है। और इससे आगे बढ़कर दूसरा जो दर्जा है ना, वो दर्जा जरा मुश्किल है लेकिन बड़ा आला दर्जा, वो क्या है? जिसने कभी आपको मुझको गाली दे दी, किसी ने मुझको और आपको कभी तकलीफ पहुंचा दी, किसी ने कभी मेरा और आपका कोई नुकसान कर दिया, कुछ भी ऐसी हुई नाराजगी है मेरे और किसी और के दरमियान, इस्लामी शरीयत कहती है अपने दिल को उसकी दुश्मनी से भी पाक करो, ये तुम्हारे ईमान का कमाल है। सुभान अल्लाह, इस्लामी शरीयत का यह हुक्म याद रखना,
इस्लाम आपको ये कहता है किसी ने आपको गाली दी, इस्लाम इजाज़त देता है आप बराबर की गाली दे सकते हैं, जो दिया वही गाली हूबहू वैसी ही दे सकते हैं, लेकिन बराबर की होनी चाहिए, उससे बड़ी नहीं देनी चाहिए, उससे आगे बढ़कर बदला नहीं लेना चाहिए। जितना उसने कहा मारा उसने, आप बराबर की मार मार सकते, बदला बराबर का हो सकता है, बदला ले लें आप, लेकिन इसके बावजूद इस्लामी शरीयत कहती है आप अगर माफ़ कर देंगे ज़्यादा बेहतर है, माफ़ कर देंगे तो ये ज़्यादा बेहतर। अब आप यहाँ देखें, आपको तकलीफ़ देने वाले ने तकलीफ़ दे दी, अब आपके सामने ऑप्शन क्या है, बदला लेना मुमकिन है बदला ले लीजिए, या अगर माफ़ करना चाहें कर दीजिए, ये ज़्यादा बेहतर है आपके लिए। अगर ये दोनों नहीं हैं तो तीसरी बात बड़ी नाजुक सी है, उसे याद रखना, दिल में दुश्मनी पाल के मत रखो कि इसका नुकसान तुम्हें ज़्यादा होगा, दिल में दुश्मनी पाल के मत रखो कि इसका नुकसान तुम्हें ज़्यादा होगा। ये दुश्मनी की जो आग अंदर से जलती है ना, दुश्मन को जलाए ना जलाए आपको अंदर से जला के खाकिस्तर कर देगी, आपको अंदर से जलाकर ख़त्म कर देगी। इसलिए अपने दिल को दुश्मनी से पाक रखो। इस्लामी शरीयत आपको मुझको ये बात सिखाती है कि आप और मैं अपने दिल को दुश्मनी से पाक करें। आपको मैं बताऊं, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने हजरत अबू बकर सिद्दीक के ईमान का तज़किरा फरमाया, अल्लाह ताला ने वाकिया इफ़ का तज़किरा किया। वाकिया इफ़ क्या है, तफसील में गए बगैर मुख्तसर अल्फाज में, मैं आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पर ज़ालिमों ने इल्ज़ाम लगाया, बहुत बुरा इल्ज़ाम लगाया, बहुत बड़ा इल्ज़ाम और बहुत बुरा इल्ज़ाम लगाया, और अल्लाह का करना देखिए कि ये इल्ज़ाम लगाने वाले सारे मुनाफिक थे, लेकिन इन मुनाफिकों की जमात के साथ गलती से तीन सहाबा भी शामिल हो गए जो मुनाफिक नहीं थे, हज़रत मिस्ता इब्ने असासा, हज़रत हमना बिनते जहश, हज़रत हसान इब्ने साबित, तीन सहाबा उसमें शामिल हो गए गलती से, प्रोपेगेंडे की जद में आकर जो सुनी वही सुना दी, लोगों में बात फैलाने का सबब बन गए। अब इसमें से हज़रत मिस्ता इब्ने असासा हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के भांजे, करीबी रिश्तेदार हैं, और उसके साथ फ़कीर व मिस्कीन भी हैं, अल्लाह की राह में हिजरत करके आए हैं, फ़कीर व मिस्कीन हैं, और हज़रत अबू बकर के करीबी रिश्तेदार हैं, और चूंकि फ़कीर व मिस्कीन हैं तो हज़रत अबू बकर ख़ुद अपनी जेब से उनका नानो नफका चलाते हैं, उनका ख़र्चा पानी हज़रत अबू बकर सिद्दीक चला रहे हैं। आप ज़रा सोच कर देखो, ऐसा आदमी जो आपके अपने ख़ानदान का हो, घराने का हो, वह हमारे और आपके घर की औरतों पर कोई इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा दे, हम पे क्या गुजरेगी, हमारे दिल की क्या कैफियत होगी। आप और मैं अपने आप को हज़रत अबू बकर सिद्दीक के उस मुकाम पे रख कर सोचें, अल्लाह ना करे हमारे घर वालों में से किसी पे आँच आ जाए, और करने वाला हमारे अपने ख़ानदान का अपना कोई हो, और न सिर्फ ये कि ख़ानदान का, उसकी रोज़ी रोटी का इंतज़ाम भी हम और आप करते हो, ऐसा आदमी हमारे ख़ानदान की इज़्ज़त उछालने में शामिल हो जाए तो क्या हाल होगा हमारा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक को भी गुस्सा आया, उन्होंने कसम खा ली, कहा कि अल्लाह की कसम आज के बाद मिस्ता इब्ने असासा का दाना पानी बंद, नहीं खिलाऊंगा नहीं पिलाऊंगा। सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला ने सूरह नूर में कुरान की आयत उतारी, देखो ये है दिल की सफाई का पैगाम, दिल कैसा साफ होना चाहिए, कुरान की ये आयत सिखाती। अल्लाह ने फरमाया, वला यातली उलुल फज़्ल मिनकुम वसअ अन युतू उलिल क़ुरबा वल मसाकीन वल मुहाजिरीन फी सबीलिल्लाह, तुम में से जो अहले फजल हैं यानी अहल फजीलत वाले या ज्यादा माल वाले, वसअ वसअत रखने वाले हैं, उनको ऐसी कसम नहीं खानी चाहिए कि वो मिस्कीनों को, मुहाजिरीन को और रिश्तेदारों को पैसा नहीं देंगे, खर्च नहीं करेंगे, ऐसी कसम नहीं खानी चाहिए। ना हज़रत अबू बकर का नाम लिया, ना हज़रत मिस्ता का नाम लिया, लेकिन कुरान की आयत उतरते ही पता चल गया अल्लाह किसको किसके बारे में हुक्म दे रहा है। आगे अल्लाह ने कहा, वलियाफू वलियस्फहु, उनको चाहिए कि माफ़ करें और दरगुजर से काम ले। क्यों, अला तुहिब्बुन यग़फिरल्लाहु लकुम, क्या तुम ये नहीं चाहते कि अल्लाह ताला तुम्हें माफ़ कर दे, आज तुम बंदों को माफ़ करोगे कल अल्लाह ताला तुम्हें माफ़ करेगा। सुभान अल्लाह, ये आयत करीमा नाजिल हुई, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये कहा, मैं अपनी कसम तोड़ता हूँ, उसका कफ़ारा अदा कर दूंगा, लेकिन मिस्ता इब्ने असासा का दाना पानी फिर से जारी कर दूंगा। सुभान अल्लाह, दिल को ऐसे साफ करना सीखें। मैंने कहा ना आपको कि ये बहुत मुश्किल काम, आसान नहीं है, हम इंसान हैं, जज्बात हैं, और उसके साथ अल्लाह ना करे अगर सही इल्म ना हो और सही इल्म के साथ तकवा ना हो तो फिर ये जहालत भी मुसीबत बन जाती है आदमी के अंदर, फिर दुश्मनी निभाना फ़ख्र की बात बन जाती है। इस्लामी शरीयत कहती है दिल की सफाई का कमाल ये है कि आप अपने दुश्मनों को भी माफ़ करना जानते हो,
आप अपने दुश्मनों से भी दरगुजर करें और अपने दिल को पाक करें। आपका दिल सबके लिए साफ होना चाहिए। मेरे भाइयों, ये जो आखिरी बात, पांचवी बात मैंने कही कि दुनिया वालों के लिए, चाहे वो पहले मरहले में या किसी दुश्मन को बदले में, अपने दिल को पाक रखने की जो बात मैंने कही, इस दिल को पाक रखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा मालूम है? बहुत आसान सा नुस्खा है, दुनिया और दुनिया की दीगर चीज़ों की मोहब्बत से अपने आप को आज़ाद कर लो, दुनिया वालों की नफरत भी दिल से नुख्सत हो जाएगी। सारी दुनिया वालों से हमारी लड़ाइयाँ इसी दुनिया के लिए, सारी लड़ाइयाँ आप जाकर देख लो, आज आप देख लो आप किस किस से नाराज़ हैं, आप देख लेना 95% बल्कि 99% मसाइल दुनिया के, उसने मैं मुझे शादी में नहीं बुलाया, शादी में बुलाया लेकिन मुझसे सही ढंग से बात नहीं की, या फिर ये कि फ़ोन पे बता दिया, रुका ला के नहीं दिया, इनविटेशन कार्ड मुझे ला के नहीं दिया, फलां जगह मिला था सलाम किया लेकिन मुझे मुसाफा नहीं किया। ये दुनिया अल्लाह के मतलब इतनी छोटी छोटी बातों के लिए दिल में दुश्मनी, फलां ने बात की लेकिन मोहब्बत से बात नहीं की, पूरी तवज्जो से बात नहीं की, मुंह फेरा हुआ था, ये अल्लाह के बंदो ये दुनिया है। और दुनिया वालों के लिए अपने दिल में नेक जज्बात रखने के लिए आपको अपनी दुनिया से दस्तबरदार होना पड़ेगा। जिस दिन हम और आप ये सीख लें कि हम दुनिया की खातिर लोगों को बुरा भला नहीं समझेंगे, छोड़ देंगे, तुम अच्छा करते हो चलो तुम अच्छे आदमी, बुरा करते हो तुम आदमी गलत हो, लेकिन मैं तुम्हारे हक में अच्छा ही रहूँगा इंशाअल्लाह, ये जो जज्बा है ना दिल की पाकी, यहाँ से हमारे और आपके अंदर आती है। मैंने कहा कुरान मजीद की इस आयत में अल्लाह ताला ने हम और आप से कहा है रोज़े क़ियामत नजात पाने के लिए हम और आपको जो बातें बुनियादी तौर पे चाहिए उनमें से एक बुनियादी बात है कल्बे सलीम लेकर आओ, पाक दिल आओ, साफ दिल होकर आओ, कल्ब को कल्बे सलीम बना कर लाओ। और कल्ब को कल्बे सलीम बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा? कम से कम इन पाँच किस्म की बातों से अपने दिल को पाक रखना पड़ेगा। पहली बात, शिर्क से अपने आप के दिल को पाक रखो, शुकूक व शुबहात से अपने दिल को पाक रखो, बिदात की मोहब्बत से अपने दिल को पाक रखो, गुनाहों की मोहब्बत से अपने दिल को पाक रखो, और पांचवें नंबर पर सारी दुनिया वालों के लिए अपने दिल में पाकी के जज्बात, पाक जज्बात रखो, कोई गलत जज्बा दुनिया वालों के लिए ना रखो। जब आप और मैं अपने नफ्स के साथ लड़ेंगे इल्म के जरिए, अल्लाह ताला के तकवे दिए हुए तकवे के जरिए, हम और आप जब अपने नफ्स से लड़ेंगे तो अल्लाह के फ़ज़्लो करम और उसकी तौफीक से हमारा और आपका दिल कल्बे सलीम बनेगा। और जब हम कल्बे सलीम लेकर जाएंगे, अल्लाह ने फरमाया कि उस दिन यौम ला यनफउ मालुन वला बनून, माल और औलाद जहाँ काम नहीं आते, इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिन सलीम, वहाँ कल्बे सलीम काम आता है। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को, तमाम हाजरीन को, तमाम ख्वातीन को कल्बे सलीम का हामिल बनाए। अगर हमारे दिलों में कहीं खलल, खोट, कमी आ गई है, अल्लाह उसे पाक करके वाकई मानों में दिल की सफाई नसीब फरमाए। पाक दिल, बेऐब दिल, साफ दिल अल्लाह ताला मुझको और आपको बनाए, और अल्लाह ताला मुझको और आपको रोज़े क़ियामत उठाए तो इस तरह के वो हमसे राज़ी हो और उसकी जो भी इनाम व इकराम फैसला हो हम उससे राज़ी हो जाएं। आमीन व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।